ट्रैफिक खुल गया, गाड़ी जाना शुरू हो गया ब्रो। देख सकते हो गाइस, तो अभी रास्ता पूरा क्लियर हो गया और गाड़ी जाना स्टार्ट हो गया। कितना गाड़ी जाम लगा हुआ है सुबह से। फिलहाल अभी टाइम कितना हो रहा है, 12 बजने वाला है यार। बेचारा ये लोग सुबह से खा रहे हैं, अभी ट्रैफिक खोला है क्योंकि रास्ता साफ करते ही क्लियर होते ही और गिर जाता है। ये अभी ये लोग चंपाई से आ रहा है, चंपाई जाने वाला रोड है। अभी ये लोग आईएल जा रहा है, चंपाई से आ रहा है या खोजल से आ रहा है, पता नहीं। यहाँ से खोजल 5 किलोमीटर है। बाकी जितना छुटा किया था सब चला गया। हाँ, अरे यार पानी में तो बहुत चलते हुए देखा है, बोट बोट, लेकिन पहली बार गाड़ी चलते हुए देख रहा हूँ। सही है वो। दबाओ दबाओ, कस के दबाओ। मेरा ख्याल से एक नहीं तो एक गाड़ी फंस जाएगा लगता है इधर में। अरे दोनों निकल गया और तीसरा आ रहा है। अच्छा, वैसे देख सकते हो ये खोजल ठीक सी है, जैसे जूम होता है ऐसे होता है जूम। मेरा ख्याल से ये गाड़ी फंस जाएगी। अरे मैं गाड़ी थोड़ी देख रहा हूँ सर, मैं देख रहा हूँ जो बैठा हुआ है वो लोग को देख रहा हूँ मैं। अच्छा, एक गाया फंस गया। इतना बड़ा गाड़ी निकाल नहीं पाया, छोटा वाला निकल गया। सिर्फ बड़ा होने का कोई मतलब ही नहीं है।
यहीं से धक्का मारेगा। अरे यार इसमें एक फंस गया, देखो धक्का मार ही रहा है लोग। उधर से छोड़ दिया अभी। बाइक वाले को देखो कैसे आ रहा है बेचारा। मेरा फोटो भी अच्छा है। आएगा आएगा इधर इधर आएगा आएगा। अरे बम्बू लेके जा रहा है लोग। अच्छा इनका, अच्छा लोड होकर भी इतना बढ़िया चल रहा है ये गाड़ी। क्या हो गया? ओ विराज